ਓਏ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬਾਪ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਜਦੋਂ ਬਾਪ ਤੁਰ ਜਾਂਦਾ ਏ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਦੁਨੀਆ ਹੀ ਉਜੜ ਗਈ ਏ। ਉਹ ਪੁੱਛੋ ਸ਼ਕੀਲ ਭਾਈ ਨੂੰ, ਪੁੱਛੋ ਜਮੀਲ ਭਾਈ ਨੂੰ, ਜਿਦਨ ਦਾ ਬਾਬਾ ਟੁਰ ਗਿਆ ਏ ਉਹ ਪੁੱਛਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਸੀਨੇ ਲਾਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਅਦਰਾਤ ਨੌਜਵਾਨ ਦਾ ਬਾਪ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਨੌਜਵਾਨ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਿਆ, ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਆਇਆ। ਨਾਲ ਰੋਈ ਜਾਂਦਾ ਵੇ, ਰੋਈ ਜਾਂਦਾ ਵੇ, ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਸੀਨੇ ਲਾਇਆ, ਸੀਨੇ ਲਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਓਏ ਹੁਣ ਕਿਉਂ ਰੋਂਦਾ ਵੇ। ਤੇ ਬੇਟਾ ਰੋ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਸੋਹਣਿਆ ਮੇਰਾ ਬਾਪ ਚਲਾ ਗਿਆ ਏ, ਸੋਹਣਿਆ ਅੱਜ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਏ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੀ ਦੁਨੀਆ ਉਜੜ ਗਈ ਏ, ਸੋਹਣਿਆ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਏ ਜਿਵੇਂ ਕਾਇਨਾਤ ਉਜੜ ਗਈ ਏ। ਜਿਸ ਬਾਪ ਦਾ ਮਾਲੀ ਤੁਰ ਜਾਵੇ, ਜਿਸ ਬਾਪ ਦਾ ਮਾਲੀ ਤੁਰ ਜਾਵੇ, ਉਸ ਬਾਗ ਚ ਰਹਿੰਦੀ ਛਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਜਿਸ ਬਾਗ ਦਾ ਮਾਲੀ ਤੁਰ ਜਾਵੇ, ਉਸ ਬਾਗ ਚ ਰਹਿੰਦੀ ਛਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਜਦੋਂ ਬਾਪ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮਰ ਜਾਵੇ, ਜਦੋਂ ਬਾਪ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮਰ ਜਾਵੇ, ਫਿਰ ਜਿਸਮ ਚ ਰਹਿੰਦੀ ਜਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ ਵਖਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਹੈ ਲੋਗੋ ਆਪਣੇ ਵਾਲਦੈਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁਸਨ ਸਲੂਕ ਨਾਲ ਪੇਸ਼ ਆਓ, ਆਪਣੇ ਵਾਲਦੈਨ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਸਾਨ ਕਰੋ, ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰੋ। ਹਜ਼ਰਤ ਦੀ ਵਕਾਰ ਮੇਰੇ ਜ਼ੂ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲਮ, ਅੱਛਾ ਪੂਰੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਾ, ਪੂਰੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਰੱਬ ਨੇ ਆਪਣੀ ਇਬਾਦਤ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ, ਨਾਲ ਨਾਲ ਮਾਪਿਆਂ ਦੇ ਹੁਸਨ ਅਖਲਾਕ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ, ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਰੱਬ ਨੇ ਇਬਾਦਤ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ, ਨਾਲ ਨਾਲ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੇ ਅਦਬਦਾਰ ਹੁਸਨ ਅਖਲਾਕ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ। ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ, ਮੇਰੇ ਗੁਲਾਮੋ ਤੁਹਾਡੀ ਜੰਨਤ ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਥੱਲੇ ਵੇ। ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ, ਗੁਲਾਮੋ ਕਿਸੇ ਨੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨੀ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਵੇਖਣਾ, ਹਜ਼ੂਰ ਵਿਖਾ ਦਿਓ। ਫਰਮਾਇਆ ਘਰਾਂ 'ਚ ਟੁਰ ਜਾਓ। ਆਕਾ ਜੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਘਰ ਲੱਗੇ ਨੇ, ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾ ਕੇ ਬਾਪ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖ ਲਓ, ਜੰਨਤ ਦਾ ਦਰਮਿਆਨੀ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਜੇ, ਜੰਨਤ ਦਾ ਦਰਮਿਆਨੀ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਜੇ। ਔਰ ਮੇਰੇ ਇਹ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲਮ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅਦਬ ਕੀਤਾ ਹੈ ਫਿਰ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਪਹਿਲੇ ਕਦਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਫਿਰ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਔਰ ਅੱਛਾ ਬਦਗੁਮਾਸ਼ ਕਈ ਲੋਕ ਅੱਜ ਨਾ ਨਬੀ ਦੇ ਵਾਲਦਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਜ਼ਲਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ, ਉਹ ਤੇ ਮੋਮਨ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤੇ ਮੋਮਨ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਕਲਮਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚੱਲਿਆ, ਜੇ ਨਬੀ ਦੇ ਵਾਲਦਿਆਂ ਮੋਮਨ ਨਹੀਂ ਨਾ, ਤੇ ਕੋਈ ਅੱਜ ਤੱਕ ਮੋਮਨ ਜੰਮਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਬੋਲ ਛੱਡੋ ਯਾਰ, ਕੋਈ ਅੱਜ ਤੱਕ ਮੋਮਨ ਜੰਮਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਦਲੀਲ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਮਿਸਾਲ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਕੱਲ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਹੋਵੇਗਾ, ਹਰ ਨਬੀ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੋਏਗਾ ਜੰਨਤ ਚ ਚਲੇ ਜਾਓ। ਆਦਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ, ਜੀ ਮੌਲਾ ਜੰਨਤ ਚ ਚਲੇ ਜਾਓ। ਸ਼ੀਸ਼ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ, ਜੀ ਮੌਲਾ ਜੰਨਤ ਚ ਚਲੇ ਜਾਓ। ਸਾਰੇ ਨਬੀ ਵਾਰੀ ਵਾਰੀ ਜਾਣਗੇ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਵਾਰੀ ਆਏਗੀ ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਨਸ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਸਲਾਮ ਦੀ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਏਗਾ ਯੂਨਸ ਜੀ ਮੌਲਾ ਜੰਨਤ ਚ ਚਲੇ ਜਾਓ। ਜਾਣ ਲੱਗਣਗੇ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਏਗਾ ਰੁਕ ਜੋ, ਅਤੇ ਯੂਨਸ ਰੁਕ ਜਾਣਗੇ। ਯਾ ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਹੈ, ਫਰਮਾਇਆ ਕੱਲਿਆਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਤੇ ਯਾ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਕਿਹਨੂੰ ਖੜਨਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਸ ਮੱਛਲੀ ਦੇ ਪੇਟ ਅੰਦਰ 40 ਦਿਨ ਰਹੀ ਉਹਨਾਂ ਉਸ ਮੱਛਲੀ ਨੂੰ ਵੀ ਨਾਲ ਲੈ ਜਾਓ। ਉਹ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਨਬੀ ਦੇ ਗੁਲਾਮੋ, ਜਿਸ ਮੱਛਲੀ ਦੇ ਪੇਟ ਅੰਦਰ ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਨਸ 40 ਦਿਨ ਰਹਿਣ, ਉਹ ਮੱਛਲੀ ਜੰਨਤ 'ਚ ਜਾਵੇ, ਤੇ ਜਿਸ ਮਾਂ ਦੇ ਪੇਟ ਅੰਦਰ ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ 9 ਮਹੀਨੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਸ ਮਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਕੀ ਹੋਵੇ। ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਅਦਬ ਕੀਤਾ ਫਿਰ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ। ਆਕਾ ਕਰੀਮ ਸੱਲਮ ਦੇ ਗੁਲਾਮੋ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਦੀਵਾਨਿਓ, ਮਾਂ ਬਾਪ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰੋ, ਮਾਂ ਬਾਪ ਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰੋ। ਔਰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਤੇ ਪਤਾ ਉਦੋਂ ਲੱਗਦਾ ਨਾ ਜਦੋਂ ਬਾਬਾ ਟੁਰ ਜਾਂਦਾ, ਇਹ ਤੇ ਪਤਾ ਉਦੋਂ ਲੱਗਦਾ ਨਾ ਜਦੋਂ ਮਾਂ ਟੁਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਕਿਵੇਂ ਧੱਕੇ ਵੱਜਦੇ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਮਾਂ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਚਿੱਟੀ ਦਾੜੀ ਵਾਲਾ ਬਾਬਾ ਚਲਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਅੱਜ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਾਲਦਿਨ ਹਯਾਤ ਨੇ ਨਾ ਸੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਚੀਜ਼ ਕੋਲ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕਦਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਅੱਜ ਉਹ ਸਾਹਬ ਹੈ, ਪਿਓ ਪਾਣੀ ਮੰਗ ਲਏ, ਮਾਂ ਪਾਣੀ ਮੰਗ ਲਏ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਹੂੰ
हूं करके बोलने अगू या कोई कम कह दे बाप कम कह दे मां कम कह दे अगू सो सो गल सुनानी है आप ही टुर जाने आप ही इंज कर लें इंज कर लें जे कोई बीवी कह दे जे यार सज्जन बेली कह दे तो फिर दौड़ के जाना बस जमाना उल्ट हो गया ना भाई जी लेकिन अल्लाह की इज्जत की कसम है वह बंदा कामयाब है जेड़ा मां बाप की कदर करता है वह बंदा कामयाब है जेड़ा मां प्यो की कदर करता है ये तो उन्होंने पुछो ना जिन्हों के वालदैन इस दुनिया तो टुर गए ने और हकीकी बात है यकीन करो मिंबर रसूल पर बैठा हकीकी बात है कि जिन्हों के वालदैन हयात ने ना और जेडे मां प्यो का अदब करते हैं कभी उन्होंने पुछ के वेखो ना कि भाई जी तेन इन्ने रुतबे इनिया शाना इन्ने मुकाम है बुलंदियां कितों मिली तो कहते जो कुछ भी ये मां बाप दी दुआवां दा सदका है जो कुछ भी ये मां बाप दी दुआवां दा सदका है और जिन्ने औलिया इकराम ने जिन्ने तुसी वेख लवो जिहड़ी भी तरीक खोलोगे तुहानू पिछे कोई ना कोई मां या बाप की दुआ का असर नजर आवेगा और अज नीयत करो कि इंशाला जिन्हां दे वालदैन हयात ने असीं मां प्यो की कदर करांगे असीं मां दे कदम चुमा करांगे बाप का मत्था चुमा करांगे ठीक है जी और जिन्हां दे वालदैन इस दुनिया तो चले गए ने असीं अपने वालदैन की कबर ते जाके उन्हां वास्ते साले सवाब करांगे और मैनों मैं इसे गल तो अपनी आगाज़ करना चाहना मैनों भाई ने कहा कि तुहाड़ी मेहरबानी उस दिन वाला शेर दोबारा तुसीं सुनाना है तो मैं इंशाला उतो ही गल शुरू करना चाहना हजरात ये दुनिया कभी किसी नाल वफा नहीं जी की कभी किसी नाल अजे काम आना जे तो हुज़ूर दी ज़ात ने आना जे हर बंदे मर जाना है हर बंदे टुर जाना है हर बंदे मर जाना है लेकिन अल्लाह की इज्जत की कसम है जो कबर च चलिया जाना है ना जो किसी काम नहीं आना फिर एको ही जात है फिर मेरे हुजूर की जात है जिन्हें काम आ जाना है इसलिए तो मुहम्मद बूटा गुजराती फरमाते ने जड़े कहते मरांगे जड़े कहते मरांगे एवं नाल तेरे आचियों नवी पादियां ने जड़े कहते मरांगे और नाल तेरे आचियों नवी पादियां हारिया ने जड़े तकते सन नैन और दिने राती आजियों नवी बारियां मारियां ने जिदों खिदा ने ओ गुलशन विच वाल खोले ओ पंछी उडगनी मार उडारियां ने मुहम्मद बूटिया बूटिया मुहम्मद बूटिया झूठाई जग सारा ओ मदीने वाले दिया सचियां यारियां मुहम्मद बूटिया ओ झूठाई जग सारा कमली वाले दिया सचियां यार अगर काम आना जे तो सरकार दी जात ने आना जे अपने वालदैन की कदर करो अपने मां प्यो की कदर करो आओ मैं उस वालद की गल सुनावा जिन्होंने अल्लाह ने इतने मुकाम और इतने रुतबे अता फरमाए जिन्होंने अल्लाह ने अपना खलील बनाया जिन्हों का नाम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हजरत जी वकार जो पुत्र दी खलक दे उत्ते छुरी रखी ना तहत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अखां दे उत्ते पट्टी बनी और पैर और हाथ रस्सी नाल बन्ने तहत इस्माइल अलैहिस्सलाम फरमान लगे अबू जी रस्सी भी खोल दियो ते पट्टी भी ला दियो ताकि कल तारीख च जदू लोकी पढ़न ते कोई ऐ ना आखे कि प्यो ने जबरदस्ती पैर भी बन्ने ते हाथ भी बन्ने ते अखां दे उत्ते पट्टी भी लाई फरमाया ए कोई ना आखे कि जबरदस्ती इस्माइल ने ज़िबा कीता फरमाया अबू जी ए पट्टी भी खोल दियो ते रस्सी भी खोल दियो मैं कुर्बान जावां उस बाप तू और कुर्बान जावां उस पुत्र तू जिन्हें अपने बाप की इंज की फरमा बरदारी की हजरात तो जो करो जदू हजरत हाजरा रदी अल्लाह जवान हुए
बाप की शादी हुई ते जो शादी हुई ते बाप इब्राहिम अलैहि सलातो सलाम कई अरसे तो बाद अपने पुत्र नु मिलन वास्ते जो मक्के दे अंदर आए ने ना ते मक्के दे अंदर आके वेख्या कि मैं वेखा इन्ने अरसे तो बाद आया मेरा पुत्र कहिंदा वे पुत्र नु मिलन वास्ते आए ने ते जो आके दरवाजा खड़काया ना ते अंदर एक बीबी निकली है जो दरवाजा खड़काया ते बीबी निकली है ते बोल कहंदी ये कौन हो जे किन्नू मिलना है मैं इस्माइल नु मिलन आया वा ते बीबी कहंदी ओ ते अपने काम वास्ते तिजारत वास्ते अपने बच्चियां दे पेट वास्ते काम ते गए ने उन्हां शाम नु आना ते इब्राहिम अलैहि सलातो सलाम फरमांदे ने बेटा मैनू ऐ ते दस तू की लगनी है ते बीबी कहन लगी कि मैं इस्माइल दी बीवी हां उन्हां दी जोजा वा ते इब्राहिम अलैहि सलातो सलाम फरमान लगे बच्चिए मैनू ऐ दस तेरा गुजर बसर कहिंदा हो रहा तेरे मामलात कहिंदे चल रहे ने हजरत जी वकार तवज्जो करो तो बीबी जड़ी ना बोल के कहन लगी कि बस जी अल्लाह का शुक्र है जिंदगी गुजर रही है बस तंगी नाली वक्त गुजर रहा तंगी नाली वेला टप रहा वे हज़रत इब्राहिम अलैहि सलातो सलाम दी अखां च अथरू आ गए ते आप फरमान लगे अच्छा जो राती इस्माइल आवे ना तेनू आखियो कि एक बाबा शाम में आया सी ते नाले रोंदा सी ते नाले कहंदा सी इस्माइल तेनू सलाम होवे ते नाले अपने घर की जिहड़ी चौखट है ना इहनू चेंज कर लै अपने घर की चौखट नू चेंज कर लै हज़रत नी वकार तो जो करो मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे गुलामो मेरे आका दे दीवानी हो हजरत नी वकार हजरत इब्राहिम अलैहि सलातो सलाम ने जदों कुंडी खड़काई है बीबी बार आई इब्राहिम फरमांदे ने बीबी मैं इस्माइल नू मिलन आया वा बीबी कह लगी कौन हो फरमान लगे मैं परदेसी आया वा इस्माइल किथे वे ओते कम ते गए ने उन्हां शामी आ जाना वे इब्राहिम अलैहि सलातो सलाम कह लगे बच्चिए इन्ना दस ते जिंदगी किवें गुजर रही है गुजर बसर किवें हो रही है ते बीबी बोल के कह लगी बस जी तंगी नाल गुजर रही है अल्लाह का शुक्र है बस हालात इवें गुजर रहे ने इब्राहिम अलैहि सलातो सलाम रोन लगे ते रो के कहंदे ने बीबी जदों राती इस्माइल आ जावे ते उहनू कहना एक बाबा आया सी नाले सलाम दिंदा सी नाले कहंदा सी बेटा अपने घर की चौखट चेंज कर लै हज़रत हज़रत इब्राहिम अलैहि सलातो सलाम चले गए इधर शामा पै गईया सुनियो हज़रत इस्माइल अलैहि सलातो सलाम जदों घर आ गए जदों शाम नू घर आए आके दरवाजा खोलिया पीनी पीनी खुशबू आना शुरू हो गई अपनी बीबी नू कहंदे ने अज कोई आया सी बीबी कहंदी है जी हजूर अज एक चिट्टी दाड़ी वाला बाबा आया सी ओ कहंदा सी कि तू इस्माइल आ जावे नाले इस्माइल नू सलाम आखी नाले उहनू आखी अपने घर दी चौखट चेंज कर ले हज़रत इस्माइल दियां अखां च अथरू आ गए ते रो के कहन लगे बीबी जाननी है ओ बाबा कौन सी बीबी कहंदी ना ना मैनू नहीं पता बाबा कौन सी हज़रत इस्माइल रो के कहंदे ने बीबी ओ बाबा तेरा सुसर सी मेरा वालद इब्राहिम आया सी हज़रत जी वकार तवज्जो करो इब्राहिम इस्माइल अलैहि सलातो सलाम फरमांदे ने बीबी पता ही उन्हें जिहड़ी गल आखी है कि अपने घर की चौखट चेंज कर ली इहदा मतलब की है बीबी कहंदी ना ना तुसी बेहतर जानते हो मैनू नहीं पता इस्माइल कहंदे ने मेरे बाबा फरमा के गए ने इस अपनी घर की चौखट चेंज कर ली इहदे तों मुराद ऐसी अपनी बीबी नू तलाक दे दे अपनी बीवी नू तलाक दे दे रब दियां ना शुक्रिया कर दीए ये कहंदी है बस तंगी नाल वक्त गुजर रहा वे क्या चली जा
मेरे पापा कहंदे ने इनू तलाक दे दे, जा मैं तेनू फर्क कीता, मैं तेनू तलाक दिती। हजरात बीबी नू तलाक दे दिती, वो बीबी चली गई है। हजरात जी वकार तो जो करो, अरसा गुजरता रहा वे, वक्त गुजरता रहा वे, चंद महीनिया तो बाद, चंद साल तो बाद, एक दिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो सलाम फिर आए, अपने पुत्र दे दरवाजे ते आए ने, आके कुंडी खड़काई है, अंदरों एक बीबी आई है, कि कित्थों आए हो, तुसी कौन हो? इब्राहिम कहंदे ने मैं परदेसी आया मां, मैं परदेसी आया मां, कि किन्नू मिलना वे, मैं इस्माइल नू मिलना आया वा। हजरत इब्राहिम फरमांदे ने तुसी कौन हो? बीबी कहंदी मैं इस्माइल दी बीवी आ, मैं इस्माइल दी सोजा वा। हजरत इब्राहिम फरमांदे ने बीबी बच्चिए दस ते सही, वक्त किवें दा गुजर रहा वे, बच्चिए जिंदगी किवें दी गुजर रही है। ते बीबी रो के कहंदी है बाबा जी बड़ी सोहनी जिंदगी गुजर रही है, अल्लाह पाक दा शुक्र है किस हालत विच वी उन्हें रखिया है। मेरा इस्माइल खामद बड़े चंगे ने, बड़ी सोहनी जिंदगी गुजर रही है। बाबा जी तुसी अंदा राज हो, तुसी मेरे खामद दे मेहमान हो, अंदा राज हो। इब्राहिम फरमांदे ने मैं अंदर चला गया, बीबी ने मेरे पैर धोते, नाले मैनू खाना पेश कीता, नाले आंदी है बाबा जी अगर कोई खिदमत विच कमी रह गई है ते मैनू माफी दे दो। बाबा जी दियां अखां चो अथरू आ गए ते रो के कहंदे ने बेटा जदों इस्माइल आवेगा ओनू नाले सलाम आखी, नाले आखी बेटा बाबा कहंदा सी तेरी घर दी चौखट बड़ी चंगी है, तेरे घर दी रौनक बड़ी चंगी है। हजरात तो चुप करो, जदू शामा पै गईया इस्माइल आ गए, इंज करके दरवाजा खुलिया, खुशबुआं आ गईया, खुशबुआं आ गईया। फरमांदे ने बीबी अज कोई आया सी, बीबी रो के कहंदी है हजूर अज एक चिट्टी दाड़ी वाला बाबा आया सी, बड़ा सोना सी, बड़ा सोना सी। इस्माइल रो के कहंदे ने बीबी जाननी है ओ कौन सी? बीबी कहंदी ना ना, रो के कहंदे ने बीबी ओ तेरा ससुर सी, मेरे वालिद इब्राहिम सा। नाराए तकबीर, नाराए रिसाल, दो हाथ जो के नाराए तहकीक, नाराए हैदरी। ओ तेरे सुसर, सुसर, मेरे वालिद इब्राहिम आए सन, कह लगी उन्हें आख्या सी कि इस्माइल आवे ना तो उन्हें कहना तेरे घर की चौखट बड़ी परफेक्ट है, तेरे घर की रौनक बड़ी सोहनी है और इन्हू संभाल के रखी। तो इस्माइल अलैहिस्सलातो सलाम फरमांदे ने बीबी पता ही है दा की मतलब है? हजूर नहीं फरमाया वो तेरे वालू कह के गए ने कि बीबी बड़ी चंगी है दा साथ ना छड़ी, बीबी बड़ी चंगी है दा साथ ना छड़ी। बाप ने जिमे आख्या इस्माइल नबी ने उवें ही मन्नी। आज दा नौजवान अपनी बीवी दी वजह तू अपने बाप नु गालियां देना, अपनी बीवी दी वजह तू अपने बाप दे मुंह ते तमाचे मारना, बदबख्त ओ पुत्तर जड़ा अपनी बीवी दे आखे लग के अपने बाप नु गालियां देवे ते आखे बा तेरी खंग तू भी लर्जीए करूनी कर। सारी जिंदगी तेरे प्यो ने 40 साल अपनी जिंदगी नु खोर दिता तेरे वास्ते। लोकी कहंदे ने मां दी दुआ, मां दी दुआ, मां दी दुआ भी ठीक है, वो बाप दा हक ही कोई नहीं।
ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਅਫਸਰਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਤਰਲੇ ਪਾਵੇ ਤੇ ਮਿੰਤਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਕਿ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਫਲਾਣੀ ਨੌਕਰੀ ਲੱਭ ਜਾਏ, ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਫਲਾਣੀ ਨੌਕਰੀ ਲੱਭ ਜਾਏ। ਅੱਜ ਤੂੰ 30 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਹੋ ਕੇ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਬਾਬਾ ਤੂੰ ਛੋਟੇ ਵੱਲ ਰਿਹਾ ਕਰ, ਬਾਬਾ ਤੂੰ ਉੱਚਾ ਬੋਲਣਾ ਵੇ, ਲਾਂਤੀ ਹੋ ਇਨਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਚਿੱਟੀ ਦਾੜੀ ਵਾਲੇ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਨੂੰ ਗਾਲੀਆਂ ਦੇਵੇ ਤੇ ਆਖੇ ਬਾਬਾ ਤੇਰੀ ਖੰਘ ਤੂੰ ਲੱਗੀ, ਤੇਰੇ ਤੂੰ ਨਫ਼ਰਤ। ਮੁਲਤਾਨ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਬਾਬਾ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਵੱਲ ਗਿਆ ਤੇ ਰਾਤ ਦਾ ਵਕਤ ਤੇ ਚੌਂਕ ਚ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨੇ ਫੋਨ ਕੀਤਾ, ਪੁੱਤਰ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਵੱਲ ਆ ਰਿਹਾ ਵਾਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਗੱਡੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਲੈ ਜਾ। ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਅੱਗੋਂ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਬਾ ਤੂੰ ਐਸੇ ਟਾਈਮ ਆਉਣਾ ਸੀ, ਤੈਨੂੰ ਦਿਨੇ ਟਾਈਮ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਉਸ ਬਾਪ ਦੀ ਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇਗੀ ਉਸ ਵੇਲੇ, ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੇ ਉਹਦੀ ਰੂਹ ਤੇ ਕੀ ਵਰਤਦੀ ਹੋਵੇਗੀ ਜਿਸ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਉਹਨੇ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾਈ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਬਾਬਾ ਨਾ ਈਦ ਵਹਿੰਦਾ ਸੀ, ਨਾ ਸ਼ਬਰਾਤ ਵਹਿੰਦਾ ਸੀ, ਨਾ ਦਿਨ ਵਹਿੰਦਾ ਸੀ, ਨਾ ਰਾਤ ਵਹਿੰਦਾ ਸੀ, ਤੇ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਸੀ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਪੁੱਤਰ ਆਖੇ ਬਾਬਾ ਤੈਨੂੰ ਇਹੀ ਟਾਈਮ ਮਿਲਿਆ ਆਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਤੈਨੂੰ ਦਿਨੇ ਕੋਈ ਵਕਤ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ, ਤੇ ਬੁੱਢੇ ਬਾਬਾ ਨੇ ਚੀਖ ਮਾਰੀ ਤੇ ਰੋ ਕੇ ਫੋਨ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉੱਥੇ ਦੇ ਦੋ ਚਾਰ ਬੰਦੇ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਗੁਜ਼ਰ ਰਹੇ ਰਾਤ ਦੇ 12 ਵਜੇ ਦੇ ਟਾਈਮ, ਤੇ ਬੰਦੇ ਖਲੋ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਬਾਬਾ ਕਿਉਂ ਰੋਣਾ ਹੈ, ਤੇ ਬਾਬਾ ਰੋਈ ਜਾਏ ਤੇ ਦੱਸੇ ਕੁਝ ਨਾ। ਹੁਣ ਆਖਿਆ ਬਾਬਾ ਤੈਨੂੰ ਕਸਮ ਲੱਗੇ ਦੱਸ ਕਿਉਂ ਰੋਣਾ ਹੈ, ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਆ, ਪੈਸੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਹੋ, ਕਿਤੇ ਜਾਣਾ ਹੀ ਸੀ, ਛਾਡਾ ਨਹੀਂ, ਦੱਸ ਕਿਉਂ ਰੋਣਾ ਹੈ। ਤੇ ਬਾਬਾ ਰੋ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਜਿਸ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਮੈਂ 20 ਸਾਲ ਲਾ ਕੇ 25 ਸਾਲ ਲਾ ਕੇ ਆਪਣੀਆਂ ਹੱਡੀਆਂ ਖੋਰ ਖੋਰ ਕੇ ਪਾਲਿਆ, ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਉਹ ਹੀ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਬਾਬਾ ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਟਾਈਮ ਲੱਭਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਉਣ ਦਾ। ਤੇ ਵਡੇਰਾ ਬਾਬਾ ਨਾਲੇ ਰੋਵੇ ਤੇ ਨਾਲੇ ਚੀਖਾ ਮਾਰੇ, ਤੇ ਨੌਜਵਾਨ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਬਾਬਾ ਦਫਾ ਮਾਰ, ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੀ ਕਦਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਤੂੰ ਕੱਲੀ ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਜਾਣਾ, ਕੋਈ ਹੋਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਤੇਰਾ ਰਹਿੰਦਾ। ਤੇ ਵਡੇਰਾ ਜਿਹਾ ਬਾਬਾ ਰੋ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਬੱਚੀ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਬੱਚੀ ਮੇਰੀ ਇੱਥੇ ਰਹਿੰਦੀ। ਤੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਬਾਬਾ ਫਿਰ ਆਪਣੀ ਧੀ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰ ਲੈ, ਉਹ ਲੈ ਜਾ। ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬਾਬੇ ਨੇ ਉਸ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀਤਾ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਬਾਬਾ ਰੋ ਕੇ ਬੱਚੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ, ਤੇ ਬੱਚੀ ਦੀ ਚੀਖ ਨਿਕਲ ਗਈ, ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਬਾਬਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਕਦਮ ਵੀ ਅੱਗੇ ਨਾ ਆਉਣਾ, ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਹੀ ਉੱਥੋਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਭੇਜਣੀ ਆ, ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਭੇਜਣੀ ਆ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਵਾਲਦ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਵੇ, ਜਿਸ ਪੁੱਤਰ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਾਪ ਨੇ ਆਪਣਾ ਖੂਨ ਪਸੀਨਾ ਕੀਤਾ, ਅੱਜ ਉਹ ਪੁੱਤਰ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ, ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਧੀਆਂ ਹੀ ਪਗਾਨੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਦੀ ਕਿੰਝ ਕਦਰ ਕਰਦੀਆਂ। ਅਜ਼ੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਮਨ ਉਹ ਮੇਰੇ ਸੰਗੀਓ ਬੇਲੀਓ, ਮੇਰਾ ਇੱਥੇ ਬਹਿਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਹੈ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੇਰ ਪੜਾ ਕੇ ਤੇ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾ ਕੇ ਤੁਰ ਜਾਵਾਂ, ਮਕਸਦ ਹੈ ਵੇ ਸਾਡੇ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਉਤਰ ਜਾਵੇ, ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰੋ, ਆਪਣੇ ਵਾਲਦ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰੋ। ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਨੇ ਤੇ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਆਇਆ, ਸਿਆਬੇ ਇਕਰਾਮ ਦਾ ਜੰਮੇ ਗਫੀਰ, ਸੁਣਿਆ ਮੈਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਲਾਣੀ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਕੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਲਾਣੀ ਹੈ, ਆਕਾ ਮੈਂ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਕਮਾਉਣਾ ਵਾ ਨਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਘਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦਾ, ਮੇਰਾ ਬਾਪ ਖਾ ਜਾਂਦਾ, ਜਿਹੜੀ ਕਮਾਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸੁਣਿਆ ਮੇਰਾ ਵਡੇਰਾ ਬਾਬਾ ਖਾ ਜਾਂਦਾ। ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਸਿਆਬਾ ਜਾਉਣਾ ਤੇਰਾ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਲਿਆਓ। ਜਦੋਂ ਗੁਲਾਮ ਉਸ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਨਾ, ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਆਕਾ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਤੇ ਬਾਬਾ ਰੋਵੇ, ਤੇ ਕਦੀ ਰੋਵੇ ਤੇ ਕਦੀ ਮੁਸਕੁਰਾਏ, ਤੇ ਸਿਆਬੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਾਬਾ ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਹੈ ਕਦੀ ਰੋਣਾ ਤੇ ਕਦੀ ਮੁਸਕੁਰਾਨਾ, ਤੇ ਬਾਬਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਰੋਣਾ ਤਾਂ ਵਾਂ ਮੁਸਕੁਰਾਨਾ ਤਾਂ ਵਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ, ਅੱਜ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ। ਤੇ ਸਿਆਬੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਾਬਾ ਵੀ ਪਤਾ ਹੀ ਕਿਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੂੰ ਬੁਲਾਇਆ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਕਿਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੂੰ ਬੁਲਾਇਆ, ਤੇ ਸਿਆਬੀ ਰਸੂਲ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਬਾਬਾ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਤੇਰੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਲਾਈ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ, ਮੇਰਾ ਪਿਓ ਮੇਰੀ ਕਮਾਈ ਖਾ ਜਾਂਦਾ, ਮੇਰੇ ਪੈਸੇ ਖਾ ਜਾਂਦਾ, ਤੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਕਮਰ ਚੁੱਕੀ ਹੋਈ,
हजरात जदों इन्नी गल सुनी ना ते चीख निकली, चीख निकली बाबे ते रोंदिया रोंदिया सहाबे इकराम दे नाल चलिया ते अल्लाह दे नबी दी बारगाह ते हले बाबा नहीं पहुंचिया ते जिब्राइल पहले आ गया। अर्ज कीती सोहणिया रब नाले सलाम कहिंदा नाले कहिंदा कि पुत्र भी इत्थे ही है ते बाबा भी चिट्टी दाड़ी वाले आ रहा है ते पहले पुत्र दी नहीं सुननी पहले चिट्टी दाड़ी वाले बाबे दी सुननी है। पहले चिट्टी दड़ी वाले बाबे की गल सुनी बाबे नूं आख्यो जे जेड़े पुत्र दे बारे अपने दिल विच शेर पड़े नहीं जरा ओ ते सुना, जेड़े पुत्र दे बारे दिल विच कलमात आखे नहीं शेर पड़े नहीं जरा ओ ते सुना। ते चिट्टी दड़ी वाला जदों बाबा जोर दी बारगाह च आया ना ते आके बैठा ते मेरे जोर फरमांदे ने बाबा जी ये तुहाडा पुत्र है। ते बाबा पता है को की कहना फखर ना कहना जी अल्हम्दुलिल्लाह मेरा पुत्र। वेखो उस बाप दी अजमत सलाम जिदी शिकायत भी लगी हो फिर भी कहना अल्हम्दुलिल्लाह मेरा पुत्र। उन्हां नौजवानां नूं शर्म नहीं आती जेड़े बाप नूं आखण बाबा तेरी खंघ तू भी लर्जी अपना कमरा ही लैदा कर लै तू साडे विच रह ही नहीं सकदा तेरी बंदी कोई नहीं। मेरे हजूर ने इरशाद फरमाया बाबा तेरा पुत्र जी जरूर मेरा पुत्र। बाबा सब तो पहले वो कलमात सुना वो शेर तो सुना जेड़े पुत्र दे बारे आखे तवज्जो है पुत्राती मैं आखरी गल्लां कर रहा ते बाबा रो ही पिया ते रो के अंदर सुनिया बस मैं इन्ना जानना वा मेरा पुत्र नहीं मैं दा प्यो नहीं सोनिया मैं प्यो नहीं है मेरा पुत्र नहीं। रो के चीख मार के कहना सोनिया बस मैं उन्हें जाना वा। हजूर फरमांदे बाबा दस ते सही पुत्र दे बारे की कलमा आखे नहीं। हजरत नीवा कर तो जो करो मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे गुलामो मेरे आका दे दीवानियो रात बाबा रोन लग पिया ते रो के आंदा सोनिया ए मेरा पुत्र नहीं मैं तो बाप नहीं। रात नहीं वकार तो चकरो मेरे हजूर फरमाते बाबा अपने पुत्र दे बारे जेड़े शेर पड़े नी वो शेर तो सुना कलमा ते सुना दे ते बाबा कहिंदा सोनिया मेरा पुत्र छोटा जिया सी सोनिया मैं अपनिया ईदा भी कुर्बान कीतिया अपनिया शबरातां भी कुर्बान कीतिया सोनिया अपनी जिंदगी दे वास्ते ला दिती सोनिया इन्हें बीमार होना सोनिया मैनु सारी सारी रात नींदर नहीं आनी मैं दुआवां मंगनिया रब्बा मेरी उम्र भी मेरे पुत्र नु ला दे रब्बा मेरे पुत्र नु मेरी जिंदगी ला दे मेरा पुत्र ठीक हो जावे। अज रात बाबा अपने दुखड़े सुना रहा वे मेरे हजूर दियां अखां चुंजू आ गए मेरे हजूर दी मुबारक दाड़ी गिली हो गई हजूर रोन लग पे सियाबा रोन लग पे अज रात बाबा भी रोई जाता वे आपा भी रोई जाते ने मेरे हजूर भी रोई जाते ने नौजवान भी रोई जाता वे मेरे हजूर ने इंज करके उस नौजवान नु गिरेबान तू पकड़िया मेरे आका फरमांदे ने ओ जा चला जा अपना रब भी नाराज कीता ही अल्लाह दा महबूब भी नाराज कीता ही अपना बाप भी नाराज कीता ही। हजरात वजो करो जो नौजवान नु शर्मिंदगी हुई है नौजवान मेरे हजूर दे कदमां च टेकिया अंदर सोनिया माफी दे दो सोनिया मैं अज तो बाद अपने बाप की कदर करांगा मैं अज तो बाद अपने प्यो की कदर करांगा अपने बाप का एहतराम करांगा। मेरे हजूर फरमांदे ने ओ सुन लै याद रखी ओ तू भी अपने बाप दा है तेरा माल भी तेरे बाप दा
हजरात जी वकार तवज्जो करो तवज्जो करो हजरात जी प्यो पुत्र दी सुनाई होगी हजरात प्यो भी उठिया पुत्र भी उठिया करो कदी चले गए हजरात हुण पुत्र अपने प्यो दा अदब करदा है रोजाना कम तू वापस आंदा है अपने प्यो दियां लत्तां दबांदा है जदों कम ते जा लगदा है अपने प्यो दा मत्था चुमदा है हजरात अपने बाप दी कदर करदा है हजरात तू जकरो मैं भी मर जाना तुसी भी मर जाना है हजरात चंद महीनियां तो बाद ओ बाबा इस दुनिया तू चला गया हजरात पुत्र दी चीख निकली ते रोण लग पिया ओए उन्हां नूं पुछो जिन्हां दा बाप कोई नहीं अल्लाह दी कसम जदों बाप तुर जांदा है इंज लगदा जिवें दुनिया ही उजड़ गई है ओ पुछो शकील भाई नूं पुछो जमील भाई नूं जिद्दां दा बाबा टुर गया है ओ पुछण वाला कोई नहीं सीने लाण वाला कोई नहीं अदरात नौजवान दा बाप चला गया नौजवान रोण लग पिया मेरे हजूर दी बारगा चाया नल रोई जांदा वे रोई जांदा वे मेरे हजूर ने सीने लाया सीने ला के मेरे हजूर फरमांदे ने ओए हुण क्यों रोना वे ते बेटा रो के कहंदा सोनिया मेरा बाप चला गया है सोनिया अज इंज लगदा है जिवें मेरी दुनिया उजड़ गई है सोनिया इंज लगदा है जिवें कायनात उजड़ गई है जिस बाग दा माली तुर जावे जिस बाग दा माली तुर जावे उस बाग च रहंदी छा कोई नहीं जिस बाग दा माली तुर जावे उस बाग च रहंदी छा कोई नहीं जिदू बाप किसे दा मर जावे जिदू बाप किसे दा मर जावे फिर जिस्म च रहंदी जा कोई नहीं हजरात जी वकार बेटा रोई जांदा है आंदा सोनिया मेरा बाप चला गया मेरी दुनिया उजड़ गई है मेरे हजूर ने पुत्र नूं सीने लाया मेरे हजूर ने सीने ला के मेरे हजूर फरमांदे ने ओए गुलामा कोई गल नहीं सारिया ही चले जाना है हजूर अपने बाप दी ज़ियारत किवें करांगा अपने बाप नूं किवें वेखांगा हजूर अपने बाप दी खिदमत किवें करांगा हजूर मैं हुण की करां मेरे हजूर फरमांदे ने ओए गुलामा अपने बाप दी कबर ते जाया कर कबर ते जाके अपने बाप दी नाले कबर नूं बोसे दिया कर नाले कुरान पढ़ के अपने बाप दी रूह नूं बख्शिया कर अल्लाह तेरे बाप दे अगले भी माफ कर देगा पिछले भी माफ फरमाया अपने बाप दी कबर ते जाया कर और कबर ते जाके अपने बाप दी रूह नूं पढ़िया कर कुरान पढ़िया कर अपने बाप दी रूह नूं बख्शिया कर अल्लाह तेरे बाप दे अगले भी गुनाह माफ कर देगा अल्लाह तेरे बाप दे पिछले भी गुनाह माफ कर देगा हजरत जी वकार मेरे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे गुलामो हजूर दे दीवानियों वालदैन दी शान वालदैन दा मुकाम सारी जिंदगी इंसान बयान करदा रहे जिंदगी खत्म हो जानी है जिक्र खत्म नहीं होना बस आखिरी बात है हजूर दे दीवानियों परवानियों जिन्हां दे वालदन हयात ने मैं एक बारी फिर हाथ जोड़ के अर्ज करना अपने माँ प्यो की कदर कर लो यार मैं कल्ले बंदे ने तुहाडे आनियां सामने हाथ जोड़े ने मैनू दसो मेरी शान च को फर्क आ गया मेरी इज्जत घट गई जे मेरे हाथ जोड़न नाल मेरी शान च कोई फर्क नहीं आया तुहाडे आनियां दे सामने जिन्हां दा माई नाराज जिन्हां दा बाबा नाराज अज जाके हाथ जोड़ के आखो महाराज जी हो जा
बाबा राजी हो जा। अल्लाह की इज्जत की कसम, जो बाबा राजी हो गया, जो मां राजी हो गई, दुनिया तो भी बेड़ा पार हो जाना, कब्र विच भी पार हो जाना। जो मां दे मुंह चो पहली दुआ निकली, बाप दे मुंह चो पहली दुआ निकली ना, तो दुआ रब दे अर्श नूं जाके टकरानी है। फिर वेखियो अल्लाह पाक किवें दुनिया के ताजदार बना दिंदा। हजरत जी वकार, मेरे हुजूर नबी करीम सल्लम दे गुलाम, बस जिंदा रहो तो ऐसे कि दुनिया एहतराम करे, मरो तो ऐसे कि दुश्मन भी सलाम करे। मां लेना इल्ला अल्लाह। सुभान अल्लाह। किबला लामा साहब।